गाइस, क्या होगा अगर एक गाड़ी में ड्रिल मशीन से छेद कर दिया जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास इतनी बड़ी ड्रिल मशीन है, यह तो गाड़ी का बुरा हाल कर देगी। इस एक्सपेरिमेंट को किया है हमारे अमित भाई ने, यानी क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल ने, इसलिए इस वीडियो का फुल क्रेडिट भी उन्हें ही जाता है। जब तक ड्रिल मशीन से गाड़ी में छेद किया जा रहा है, तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप किस जगह से हैं कमेंट में जरूर बताना। जैसा कि आप देख सकते हैं, ड्रिल मशीन ने गाड़ी की क्या हालत कर दी। इसके लिए एक लाइक तो बनता है।